है ना, ये पेल्विकल फीमेल में चौड़ा होता है। रीजन क्या है कि फीमेल में अगर पेल्विकल चौड़ा नहीं होगा ना, तो जो जन्म लेता है बच्चा, तो दोनों पेल्विकल के बीच से जन्म लेता है। अगर पेल्विकल में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होगी तो महिला की डेथ हो जाती है। तो आप अक्सर सुनते होंगे, आज भी भारत में ये बहुत बड़ा एक डेथ रेशियो है कि जन्म के समय देखिएगा ना, माँ का क्या हो जाता है, डेथ हो जाता है। तो ये कई रीजन है, उसमें से एक पेल्विकल का साइज भी क्या होना है, छोटा होना है। तो ये हड्डी का चौड़ा होना बहुत ज्यादा जरूरी है। शाहजहां के पत्नी थी मुमताज, 14वां लड़का के समय उसकी भी डेथ हो गई थी। किसके वजह से? प्रसव पीड़ा की वजह से, डिलीवरी के पेन के, लेबर पेन बोलते हैं उसे, लेबर पेन। 30 हड्डी टूटने के बराबर एक दर्द होता है, उसे सबसे ज्यादा दर्द होता है। बट उस